मनपाने दिले अतिक्रमणाची नोटीस रद्द करण्याची मागणी राष्ट्रवादी काँग्रेस पक्षाचे आयुक्त यांना साकडे परभणी महानगरपालिका क्षेत्रातील डॉक्टर ए पी जी अब्दुल कलाम नगर महाराष्ट्र बियाणे महामंडळ यांच्या मागणी परिसरात संजय गांधी नगर येथील रहवाश्याची परभणी शहर महानगरपालिकेचे मालकाची जागेवर अधिकृतपणे अतिक्रमांक करून भोग वाटा, करिता जागा रिकामी करण्याबाबत दिले दिलेल्या नोटीस रद्द करण्यात यावे या मागणीसाठी आज दिनांक दहा मार्च रोजी राष्ट्रवादी काँग्रेस पक्षाचे वतीने मनपा आयुक्त यांची भेट घेतली निवेदन देण्यात आले निवेदनावर नगरसेवक अक्षय देशमुख माजी गढ़ नेते जाकिर अहमद खान माजी सभापति विकास प्रभात लंगोटे माजी नगर सेवक अली खान मोइन खान नागेश दादा सोनपसारे शेख अहमद शेख हसन अतीक सेठ इनामदार आकाश लाने नदीम काजी अब्दुल जावेद मुजाहिद मेमन विश्वजीत विश्वजीत बुद्धवते अखिल काजी कलीम अंसारी शकील मोहियुद्दीन अति उपस्थित होते आपण पाहत आहात मेरा महाराष्ट्र लाईव्ह महाराष्ट्रातील सगळे घडामोडी पाहण्यासाठी आमच्या चॅनलला जास्तीत जास्त सबस्क्राईब करा लाईक करा शेअर करा कमेंट करा आणि बघत राहा मेरा महाराष्ट्र लाईव्ह धन्यवाद येते जाकीर लाला हमारे कार्य अध्यक्ष विकास लंगोटे अक्षय भैया देशमुख नागे दादा सोनपसारे अकील खाजी नदीम खाजी आकाश लाहने कलीम अंसारी जावेद खान मुजाहिद मेमन और मेरे सभी नगर सेवक तो बोलने का मतलब यह है कि हम महानगर पालिका कमिश्नर साहब को निवेदन और मिलने को आए थे पाँच सौ 573 पाँच सौ जो सर्वे नंबर के लोगों को जो संजय गांधी नगर के अंदर जो है तो नोटिस दी और वो नोटिस देने के बाद वहाँ के लोगों के हालात क्या थे वो हमने उनको बताए और अभी कमिश्नर साहब के तरफ से भी एक पॉजिटिव बात आई कि भाई मैं वो जो है तो अभी तक मैंने वो ऑर्डर को पढ़ा नहीं वो ऑर्डर पढ़ के कि भाई अगर वो ओपन स्पेस के लिए ही अगर ऑर्डर होगा तो अपन वो ओपन स्पेस के लिए ही वहाँ के लोगों के ऊपर कार्रवाई करिए बाकी के लोगों का कोई लेना देना नहीं फिर भी हम गफलत में न रहते हुए हमारे लंगोटे साहब जो है तो हाईकोर्ट जाने की तैयारी है पूरी उनकी क्योंकि उन पूरा इसमें पूरा कार ले रहे और हम लोग उनके पीछे हैं कोई भी संगत आया संजय गांधी नगर हो सुबेदार नगर हो परमनी शहर के अंदर कोई भी एरिया बन तो बिल्कुल हम पूरी ताकत से उनके साथ है और दूसरी बात हमारी परमनी के शहर के स्वच्छता के बारे में हुई <laughs> क्योंकि परमनी के अंदर स्वच्छता का बहुत बड़ा जो है तो व्याकड़ा इतना बढ़ गया हुआ है कि आज हम शहर के अंदर जहाँ पे भी जाते हैं तो हम कचरे के ढीघों के सिवा कुछ नज़र नहीं आ रहा तो उस तालुक़ से भी हमने कमिश्नर साहब को बात की है तो उन्होंने बताया कि भाई हमारा एक प्रोग्राम हम चालू कर रहे हैं स्वच्छता के बारे में तो मैं उनको बताया कि भाई परबनी में इससे पहले भी स्वच्छता हुई इससे पहले भी कचरा भर गया पर ये जो है तो ये लंबा टाइम हुआ क्योंकि घंटा गाड़ी जो है तो जहाँ चार आने की थी तो प्रभात के अंदर एक घंटा गाड़ी आ रही है तो ये भी एक चीज़ हमने बताए हमारे को परमानी के महापालिका के आयुक्त निरेशल जाधव साहब ने बहुत अच्छे से हमारे को ट्वीट किया कि भाई ठीक है उन्होंने हमारी पूरी अच्छी से बात शुरू कर ली हम ये उम्मीद उनसे रखते हैं कि आने वाले वक्त में जो तो परभनी शहर के वासियों को उन्होंने एक जो है तो शहर के अंदर स्वच्छता उन्होंने करके बताएंगे कि हम उनसे जो है तो ये उम्मीद रखते हुए हम सब नगर सेवक उनको नियोजन देकर आए खंडपीठा खंडपीठामध्ये कृतिम झाल्यामुळे परभणी शहर महानगरपालिकेने प्रभाग क्रमांक तेरामधील डॉक्टर ए पी जे अब्दुल कलाम नगर सिल्दार नगर संजय या भागातील नागरिकांना नोटीस देऊन जागा रिकामी करा असे कळवले होते त्या अनुषंगाने आज आम्ही परभणी રાષ્ટ્રવાદી કોંગ્રેસ પક્ષાદી સર્વ નગરસેવક માજી નગરસેવક તે પ્રમાણે આપ જે છે કે જાર અહેમદ ખાન અક્ષય દેશમુખ અહેમદભાઈ નદીમભાઈ સલીમભાઈ જાવેદભાઈ મુજબભાઈ ભાગે દાદા ખોબીભાઈ પ્રમાણે आमचे प्रभागातील इतर नागरिक सर्वजण आम्ही मान्य आयुक्त साहेबांना घटना घटण्यासाठी गेलो होतो आणि त्यांना सर्व विषय समजून सांगितला या भागामध्ये ते राहणार ते बऱ्याच वर्षापासून राहतात त्यांच्यावर अन्याय होऊ नये याकरता परभणीच्या महानगरपालिकेने देखील एकूण पुढं ही जी न्यायालयात याचिका दाखल केली आहे त्याचं पुनर्विलोकन करणं आवश्यक आहे त्यासाठी तुम्ही मान्य उच्च न्यायालयामध्ये जे आपले वकील आहेत त्यांच्याशी चर्चा करा त्याचप्रमाणे आम्ही देखील या ज्या नोटिसा आलेल्या आहेत त्या नोटिसासाठी हायकोर्टामध्ये जाऊन स्थगिती आणू तर सर्व पॉझिटिव्ह चर्चा झालेली आहे आणि महा महानगरपालिका आयुक्त आपल्याला सर्व प्रकारे सहकार्य करतो असे म्हणलेले आहे ओके